चल बेटा मैंने पकड़ रखा है, तू टेंशन मत ले, मैं हूं ना बेटा, मैं हूं। आपकी अरे यार पापा आपको जल्दी दिखाने उठो। जा रहा हूँ सुपर स्प्लेंडर का हाफ इंजन कैसे अब बनता जल्दी चलो। है। पापा रिंग देखो को कैसे आसमान में कितने बैठाएं, तारे होते हैं। रिंग बेटा को आसमान कैसे में डालें। अनगिनत तारे होते हैं। बेटा कितना हम टाइम हो रहा है आपको बेटा? भी अरे कितनी बार दिखाने टाइम जा रहे बताऊं हैं तुमको, मित्रों। बार बार टाइम पूछते रहते हो मुझसे। देखो पापा ये दिलवा दो। जो भी ये इसको चाहिए ना वो देखो सब ये। दे दीजिए। बेटा वो पेट के दर्द की दवाई और ले लेता है। अरे कितनी दवाइयाँ दिलवाऊं तुमको, मेरी पूरी जिंदगी निकल गई दवाइयाँ दिलवाते दिलवाते। बेटा खाने पे भी तो ध्यान दे, बस मोबाइल चला रहा है पकड़। बेटा अपने हाथ से भी खिला दे अपने पापा को। मेरा प्यारा बच्चा, जल्दी खाओ यार।